सबका मंगल होए रे। जिस गुरुदेव ने धर्म दिया है उनका मंगल होए रे। जिस जननी ने जन्म दिया है उसका मंगल होए रे। पाला पोसा और बढ़ाया उस पिता का मंगल होए रे। इस जगत के सब दुखियारे प्राणी का मंगल होए रे। जल में स्थल में और गगन में सबका मंगल होए रे। अंतर मन की गाँठें टूटे अंतर निर्मल होए रे। राग द्वेष और मोह मिट जाए शील समाधि होए रे। शुद्ध धर्म धरती पर जागे आप पराजित होए रे। इस धरती की तरपिन में कण कण में धर्म समाए रे। शुद्ध धर्म जन जन में जागे घर घर शांति समोए रे। तेरा मंगल मेरा मंगल सबका मंगल होए रे। ओम ह्रीं नमो अरहंताय। ओम ह्रीं नमो सिद्धाय। ओम ह्रीं नमो आयर्याय। ओम ह्रीं नमो उवज्झायाय। ओम ह्रीं नमो लोये शब्दसाहूणम्। ऐसो पंचणमोक्कारो शब्द पावपणासनो मंगलाणं च सौवेशे परमं हवै मंगलम्। परमं हवै मंगलम्। पवन परम पावन परम आराध्य प्रातः स्मरणीय आचार्य श्री महाश्रमण जी के चरणों में सत सत नमन करते हुए हम आज प्रातः की क्लास प्रारंभ कर रहे हैं। सभी साधक साधिकाओं को जय जिनेन्द्र, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग। आज हम एक खास टॉपिक लेकर आपके साथ जुड़ रहे हैं। हमारा टॉपिक है सर्दी और खांसी का उपचार आयुर्वेद के द्वारा कैसे किया जाए। सर्दी और खांसी जब होती है हमें तो हम उस पर ध्यान देते नहीं है, नेग्लेक्ट कर देते हैं, उसको नजरअंदाज कर देते हैं। लेकिन वो सर्दी खांसी भी हमें कभी कभी
बड़ी बीमारी को आमंत्रित नहीं देती है। अभी जो माहौल चल रहा है, कोरोना का माहौल, तो कोरोना का लक्षण भी सर्दी खांसी बताया जा रहा है। तो हमें जब भी सर्दी खांसी की प्रॉब्लम हो तो हमें किस तरह से उस पर ध्यान दिया जाना चाहिए, इस बारे में हम आज चर्चा करेंगे। और हमें कुछ टिप्स भी बताने के लिए हमारे साथ डॉक्टर अनीता जी तातेड़ जुड़ी हुई है। तो मैं ज्यादा समय लेना नहीं चाहता, हम आज अनीता जी को ज्यादा सुनना चाहेंगे। तो मैं अभी अलका जी सांकला से निवेदन करना चाहूंगा। अलका जी, आप अनीता जी का संक्षिप्त परिचय देते हुए उन्हें सादर आमंत्रित करें और आज का सेशन प्रारंभ करें। अलका जी सांकला। Good morning everyone. morning. Most welcome everyone, most welcome. Yes, एक बार सुबह का आलस निकाल दीजिए, दोनों हाथ यस, थोड़ा रिलैक्स हो जाइए, दोनों हाथ आगे पीछे, तनाव दीजिए। आलस आने के बाद जैसे तनाव देते हैं वैसे चल रही है। यस, वी आर द बेस्ट, वी आर द बेस्ट इन द वर्ल्ड, वी आर द टॉप इन द वर्ल्ड। मैं स्वस्थ हूँ, मैं मस्त हूँ। क्यों? कि मैं एमपी के और कल्याणम से जुड़ी हूँ, रोज सुबह सुबह योगा कर रही हूँ और यह आनंद बहुत बड़ा आनंद होता है। दिन की शुरुआत खुशियों से, प्रार्थना, त्रिपदी वंदना, नौकार मंत्र इनसे होती है, तो पूरा दिन तो अच्छा ही जाने वाला है। और हर समय हमें कुछ न कुछ नया मिल रहा है, अच्छे अच्छे लोग हमसे जुड़ रहे हैं। हमारे साथ कई 6 महीने से लगभग जुड़ी हुई डॉक्टर अनीता ताते, आप देख रहे होंगे, एक मॉरिशियस से लेक्चर दे रही है, प्रोग्राम कर रही है, एक यूएसए से कार्यक्रम कर रही है, और आज छोटे से गांव में से, श्रीगोंदा एक छोटा सा महाराष्ट्र का गांव है, ये मेरा गांव है क्योंकि मैं वही रहती थी और मेरा जन्म भी वही हुआ है, तो मेरे गांव की ये है। और ये गांव के पास में श्रीगोंदा फैक्ट्री है, वहां रहती है। तो हम चाहते हैं कि हर व्यक्ति को एक मौका मिले, तो इसलिए आज हमारे साथ अनीता जी जुड़ी है। नाम इनका देखिए, अनीता, अनीता, 3 शब्दों को मैं उनके परिचय के रूप में इंट्रोड्यूस करना चाहूंगी। अनीता 3 शब्द है इनके नाम के। पहला शब्द है अ शब्द से मैं कहूंगी कि अपना ध्येय इन्होंने बचपन में ही तय किया था। पहला शब्द है अपना ध्येय इन्होंने बचपन में ही तैयार किया था। कौन सा? कि मुझे डॉक्टर बनना है, ये सपना देख रही थी और डॉक्टर को देख के बचपन से ही सोच रही थी। अपना ध्येय इन्होंने बचपन में ही तय किया था। निश्चित जब ध्येय था तो वैसे ही वाटचाल करती रही, वैसे ही प्रशिक्षण लेती रही, और अब ता उम्र लोगों की सेवा करना, इसके लिए डॉक्टर बन के हमारे सामने आज अनीता जी आ रही है। तो एक बार सब करिए अनीता जी के डॉक्टर के लिए, बचपन के लिए। वेरी गुड, वेरी गुड, ये वेरी गुड, वेरी गुड, ये करके देखिए प्रतिभा जी, बहुत अच्छा लगेगा। अनु जी करेंगे ना तब बहुत फ्रेश हो लगता है, अच्छा लगता है। तो अनीता जी 1996 में ये डॉक्टर बनी है पुणे से। पुणे का कॉलेज बहुत फेमस है, तिलक आयुर्वेद महाविद्यालय, वहां से उन्होंने डिग्री ली, और डिग्री लेने के बाद वापस उन्होंने दूसरे भी एक डिप्लोमा किया। वो कौन सा? वो हमारा फेवरेट है, वो है योगा एंड आयुर्वेद। योगा एंड आयुर्वेद का भी डिप्लोमा किया, और ये इनका पियर श्रीरामपुर, श्रीगोंदा में आई और श्रीरामपुर से, दोनों श्री से जुड़ी हुई है। तो ये श्रीरामपुर में 2 साल इन्होंने प्रैक्टिस की, और प्रैक्टिस करने के बाद आपको पता है शादी हो जाती है। शादी होने के बाद ये अभय के साथ रहने के लिए श्रीगोंदा फैक्ट्री आ गई, और देखिए श्रीगोंदा फैक्ट्री पर लगभग 12 साल तक इन्होंने अपना सेवा दी, हॉस्पिटल चलाया, और अब 7 साल से श्रीगोंदा गांव में ये काम कर रही है एज अ डॉक्टर। और डॉक्टर के साथ साथ पंचकर्मा, आयुर्वेद चिकित्सा, सारे उपचार भी करती है। तो अनुभवी टीचर, अनुभवी डॉक्टर है, बहुत सारा 12 साल, मतलब एक तब का तो एक जगह उन्होंने काम किया हुआ है। तो ऐसी हमारे पास जानी मानी
एक डॉक्टर है और इसका मैंने देखा हुआ है, मेरी भाभी भी जुड़ी है आज, एक नैना पूना से जुड़ी है और इन्होंने इनके साथ उपचार किया था और इनको बहुत फायदा भी हुआ है। लास्ट में हम इनका अनुभव भी सुनेंगे कि भाई प्रैक्टिकली भी देखो कैसा इनका एक्सपीरियंस आया। तो इस तरह हमें खुशी है कि डॉक्टर के साथ उनके पेशेंट भी जुड़ रहे और अपनी खुशियां व्यक्त कर रहे। तो मैं भी आनंद भाई जी जैसा ज्यादा समय तो नहीं लेना चाहूंगी, क्योंकि आप जानते हैं कि हम ज्यादा से ज्यादा समय वक्ता को देना चाहते हैं। तो अनीता का ये छोटा सा अल्प सा परिचय दिया है, तो चलिए एक बार सब वेलकम कीजिए। वेलकम अनीता जी, वेलकम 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 टू एमपीके एंड कल्याणम योग केंद्र। आनंद भाई जी ने स्टार्ट में ही कहा, खांसी और सर्दी को इस तरह नजरअंदाज मत करना, बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करती है। जैसे हमें शिखा जी ने बताया कि ब्लड प्रेशर, बीपी, डायबिटीज, हार्ट अटैक इज नॉट इम्पोर्टेंट, उसके लिए दूसरी चीजें मूल में होती है वो जाननी पड़ती है। वैसे ही सर्दी खांसी के लिए क्या इम्पोर्टेंट है, क्या जानना जरूरी है, तो हम अनीता जी से ये जानेंगे और फिर केवल जानना नहीं है, जीवन में भी उतारना। एमपी के कल्याणम योग केंद्र आपका सहर्ष स्वागत करता है। सुस्वागतम सुस्वागतम एंड सुस्वागतम। जय जिनेन्द्र, ओम अरहम। अलका जी बहुत बहुत धन्यवाद इतना सुंदर परिचय देने के लिए। आज हम आयुर्वेद के देवता धन्वंतरी को वंदन करेंगे और फिर हमारा सेशन स्टार्ट करेंगे। शंखम चक्रम जलौकान ददतमृतघटम चारुदोर्भिश्चतुर्भिः सूक्ष्म स्वच्छातिरुद्यम शुक परिविलसन मौलिमं भोजनेत्रम कालाम्बोदोज्ज्वलांगं कटितटविलसच्चारुपीताम्बराढ्यं वन्दे धन्वन्तरिं तं निखिलगगन प्रौढदावाग्निनीलम्। ओम अरहम। सबको जय जिनेन्द्र। मैं वैद्या अनीता ताथेड़ श्रीगोंदा से। मेरा आज का विषय है सर्दी खांसी और आयुर्वेद। कोविड-19 की वजह से पिछले 2 सालों में सर्दी खांसी के बारे में सबके दिल में डर सा बैठ गया है। कोरोना ने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया। कोरोना की वजह से बहुत से लोगों ने अपनों को खोया है। जो पॉजिटिव आते थे उनको हमें 14-14 दिन के लिए क्वारंटाइन रखना पड़ता था, अपनों से दूर रहना पड़ता था। बच्चों को भी स्कूल ऑनलाइन करना पड़ी, बच्चों का बचपन उसमें खो गया। ऑफिस भी ऑनलाइन हो गया, सबका काम घर में बैठ के हो गया, तो सबको मोटापा बढ़ना, ऐसी बीमारियां शुरू हो गई, डायबिटीज जैसी बीमारियां शुरू हो गई। तो ये सर्दी खांसी ये हमारी श्वसन संस्था की बीमारी है। ये कैसे होती है इसके बारे में हम जानेंगे। श्वसन संस्था हमारे शरीर का महत्वपूर्ण अंग है। श्वसन मार्ग का महत्वपूर्ण अंग फेफड़ों यानी लंग्स में होता है। यहाँ पर वायु का आदान प्रदान होता है। हम श्वास लेते हैं तो ऑक्सीजन अंदर आता है और हम श्वास छोड़ते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड को हम बाहर छोड़ते हैं। ऑक्सीजन यानी हमारा प्राण वायु। ऑक्सीजन की वजह से ही हमारा जीवन है। अगर ऑक्सीजन खत्म हो जाता है तो हमारा जीवन भी खत्म हो जाता है। नासा मार्ग, ग्रसनी, फेरिंग्स, लैरिंग्स यानी स्वर यंत्र, श्वसन नलिका, ट्रैकिया, ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स, अल्वियोलाई, ये श्वसन संस्था के प्रमुख अंग हैं। जब श्वास के साथ धूलिकण, वायरस, बैक्टीरिया म्यूकस में जम जाते हैं और वो अंदर चले जाते हैं तो इन्फेक्शन बना के सर्दी खांसी उत्पन्न करते हैं। हमारा दाया फेफड़ा यानी राइट लंग 3 पार्ट्स का होता है और बाया फेफड़ा यानी लेफ्ट लंग 2 पार्ट्स का होता है। जब ऑक्सीजन अंदर जाता है तब वो अल्वेओलाई में आरबीसीज के साथ मिक्स होता है और फिर हमारे ब्लड में जाकर हमारे पूरे शरीर को एनर्जी देता है। जो हम क्रिया करते हैं वो ऑक्सीजन की वजह से ही है। इसके जो लक्षण है सर्दी खांसी के, उसमें आता है जब रोगाणु शरीर में प्रवेश करते हैं तो नाक बहना, छींके आना, सर्दी, खांसी, बदन दर्द, बुखार, सर भारी होना, यह लक्षण दिखाई देते हैं। और जब विषाणु पूरे फेफड़ों में फैल जाता है और कफ पूरा जम जाता है तो अल्वेओलाई से ऑक्सीजन एक्सचेंज नहीं हो पाता, तो फिर दम लगने की बीमारी शुरू हो जाती है। और दम जब ज्यादा तरह से बढ़ जाता है, पूरे फेफड़े वो विषाणु व्याप्त कर लेता है, तो फिर दम की प्रॉब्लम की वजह से ऑक्सीजन कम पड़ने की वजह से सांस लेने में तकलीफ होने लगती है। इसके कारणों में जो आता है, आहार में ज्यादा ठंडी चीजें खाना, फ्रिज में रखी हुई चीजें खाना, फ्रिज का पानी पीना, कोल्ड ड्रिंक्स लेना, केला, चीकू, सीताफल, फास्ट फूड,
बासी खाना ये नहीं खाना चाहिए, ये सब प्रमुख कारण है। हमारे तो बहुत से लोग नाश्ते में दूध के साथ, चाय के साथ भावनगरी खाते हैं, जो गलत है। दूध और कोई भी नमक की चीजें और जिसमें मिर्च है, ऐसी चीजें एक साथ खाते हैं तो आयुर्वेद की वजह से वो विरुद्ध हो जाता है। तो हमें ये चीजें साथ में नहीं खाना चाहिए। फ्रूट सलाद भी आयुर्वेद की वजह से आयुर्वेद के हिसाब से विरुद्ध है। फ्रूट सलाद में दूध और सब फ्रूट्स आते हैं जो हमारे शरीर में जाते हैं तो कफ ज्यादा उत्पन्न करते हैं, तो फ्रूट सलाद भी नहीं खाना चाहिए। बहुत लोग स्नैक्स भी बहुत लेते हैं और उसके साथ चाय लेते हैं। वड़ा पाव हो या कोई भी स्नैक्स हो तो वो उसके साथ चाय पीना भी गलत है, क्योंकि बेकरी आइटम में ज्यादातर जो फ्लफी होते हैं उसकी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड लेवल ज्यादा बढ़ती है, वो शरीर के लिए गलत है। बिहार में आता है ऋतु परिवर्तन या संधि काल, जैसा अब वसंत ऋतु चल रहा है तो वसंत ऋतु में सबके शरीर में जमा हुआ कफ पतला होने लगता है, तो बहुत से लोगों को सर्दी खांसी की प्रॉब्लम होती है। जब सर्दी कम होने लगती है और वायु प्रतिलोम गति कर लेता है तो उसका रूपांतर खांसी में हो जाता है। ड्राई कफ से तो बहुत तकलीफ ज्यादा होती है। बहुत कफ आने पर थोड़ा सा कफ बाहर, बहुत खांसी आने पर थोड़ा सा कफ बाहर गिरता है, तो उसकी वजह से हमारे सब पसलियां दुखने लगती है, दर्द करने लगती है। ऐसे ही हम सर्दी अनीता जी खांसी थोड़ा सा स्पीड कम कर दीजिए, धीरे धीरे बताइए। ओके मैम, ओके। स्पीड से समझ में आता नहीं, थोड़ा मतलब सब दिमाग में बैठ जाएगा अगर आप स्लो स्लो बताएगी तो। ओके ओके ठीक है। ऋतु परिवर्तन यानी अब वसंत ऋतु चल रहा है तो हमें यह आहार विहार की बातें ज्यादा ध्यान में रखना पड़ेगी। कोई भी तली हुई चीजें और दूध चाय साथ में नहीं लेना है। हमारा जो ब्रेकफास्ट है उसमें और हमारे दूध लेने में 1 या 1.5 घंटे का गैप चाहिए। जब आप सुबह ब्रश कर लेते हो तो ड्राई फ्रूट के साथ पहले दूध, हल्दी वाला दूध इसमें बहुत ज्यादा फायदेमंद है, जिसे हम गोल्डन मिल्क कहते हैं। तो हल्दी वाला दूध अगर हम लेंगे तो हमारे शरीर की इम्यूनिटी पावरफुल होती है। उसके बाद आप आधा घंटा गैप रखिए और फिर आप ब्रेकफास्ट लीजिए तो ज्यादा अच्छा होता है। हमें काम की बहुत गड़बड़ होती है तो बहुत से लोग ब्रेकफास्ट चाय दूध सब साथ में लेते हैं, तो वो आयुर्वेद के हिसाब से ठीक नहीं है। तो आपको इसमें गैप रखना बहुत जरूरी है। अब हम जानेंगे इसके जो औषधि उपयुक्त करते हैं उसके बारे में। अब बहुत से लोग तो जल्दी सर्दी खांसी ठीक होनी चाहिए इसलिए जल्दी से एंटीबायोटिक ले लेते हैं क्योंकि सब कोरोना से डरते हैं। लेकिन ज्यादा एंटीबायोटिक लेने से हमारे शरीर में बहुत प्रॉब्लम होता है। हमारे लंग्स, हमारे लिवर, हमारे किडनी, क्योंकि हर एक एंटीबायोटिक किडनी से ही बाहर जाता है, तो किडनी में ज्यादा एसिड कॉन्सेंट्रेशन बढ़ने से फिर पित्त की बीमारियां शुरू होती है। तो हमें एंटीबायोटिक बहुत से कम लेने हैं क्योंकि आयुर्वेद में हर एक प्रॉब्लम के लिए दवा है और आयुर्वेद की वजह से हम हर एक बीमारी को अच्छा कर सकते हैं। अब तो आयुष मंत्रालय ने भी आयुर्वेद को मान्यता दी है। आयुष मंत्रालय ने जब पूरे दुनिया को बताया कि आयुष 64, माधव रसायन, परिपाठादि काढ़ा, ऐसी बहुत सी औषधियां हैं जो हम कोरोना से दूर रखने के लिए सहायता देती है। च्यवनप्राश हमारे लिए बहुत अच्छा रसायन काम करता है। च्यवनप्राश से हमारी पूरी उम्र में जल्दी मतलब घटती नहीं है, हम ज्यादा दिनों तक ताजा तवाना रह सकते हैं। तो च्यवनप्राश हर रोज सभी को लेना चाहिए। उसमें जो आंवला है उसमें विटामिन सी की मात्रा बहुत ज्यादा है, तो विटामिन सी ज्यादा आंवले में होने की वजह से और च्यवनप्राश में आंवला सबसे ज्यादा प्रमाण में होता है जो हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, हमारे फुफ्फुसों की ताकत बढ़ाता है। छोटे बच्चों को तो आपको च्यवनप्राश हर रोज देना ही देना है। अब जब आयुष मंत्रालय ने सब इन सब पद्धतियों को अपनाने के लिए मान्यता दी तो बहुत से डॉक्टरों ने बहुत से पेशेंट को आईसीयू में से बाहर निकाला है आयुर्वेद की वजह से और उनके जीवन को बचाया है इन 2 सालों में। इसलिए आयुर्वेद का बहुत ज्यादा उपयोग आप लोगों ने भी करना चाहिए। अब हम आयुर्वेद चिकित्सा के बारे में जानेंगे। आयुर्वेद में 2 तरह की चिकित्साएं बताई गई हैं, एक शमन चिकित्सा और एक शोधन चिकित्सा। शमन चिकित्सा मतलब औषधि चिकित्सा जो हम दवाइयों से रोगों को दूर करते हैं, और शोधन चिकित्सा यानी पंचकर्म यानी पूरे शरीर से हम उस कफ को निकाल देते हैं बाहर। जो शोधन में आता है उसमें आता है वमन और नस्य। और शमन चिकित्सा के बारे में जो आप लोग घर पर यूज कर सकते हैं, ऐसे कुछ इम्पोर्टेंट दवाइयां आपको मैं बताऊंगी। सबसे पहले जब बुखार और बदन दर्द है तो हमें कुछ भी नहीं सूझता है। बुखार अगर छोटे बच्चों को आता है तो सब माएँ घबराई जाती हैं,
तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो दवा है वो है पारिजातक। पारिजातक उसकी डंडी ऑरेंज कलर की होती है और व्हाइट कलर का फूल होता है। वो बहुत से शंकर भगवान के मंदिर के बाहर आपको वो झाड़ मिल ही जाएगा। ये पारिजातक की आपको 2-4 पत्तियाँ लानी है, उसको धोकर उसके साथ तुलसी के 10 पत्ते, 1 कप पानी और थोड़ा-सा खड़ी शक्कर के 2-4 दाने आपको डालने हैं। फिर उसको उबाल कर आप आधा कप कर दीजिए और उसको गरम-गरम उस पेशेंट को देना है आपको दिन में 3 या 4 बार। ये देने से काफ़ी हद तक आपका पेशेंट जो बुखार की वजह से बदन दर्द कर रहा है, वो काफ़ी हद तक कम हो जाता है। और जब ये सर्दी खाँसी सर में दर्द करती है, यानी कफ जो है वो हमारे सर में जम जाता है, उसकी वजह से सर दर्द होता है। तो हमें इसके लिए हल्दी सूंठ पाउडर या वेखन दोनों मिक्स कर सकते हैं। सूंठ पाउडर और वेखन मिलाकर गुनगुने पानी में मिक्स करना है और हमारे सर पे लेप देना है और नाक पे लेप देना है, जिससे वो कफ का शोषण करता है वेखन पाउडर और सूंठ पाउडर और जो हमारा नाक गलता है, छींकें आती है, उससे जल्दी कम हो जाती है। और एक नुस्खा है जिसमें हम अजवाइन को गरम कर सकते हैं। अजवाइन गरम करके आप रुमाल में ले लो और उसकी पोटली बना लो। पोटली बनाकर आपको उसको सूंघने को देना है। सूंघने की वजह से जो नाक में कफ जम रहा है, वो तुरंत बाहर आ जाता है। जल्दी ज़ोर से चीखना है आपको। तो ज़ोर से सूंघने के बाद जो वो कफ पतला होके बाहर आता है और छींक आती है ज़ोर से और कफ पूरा बाहर निकल के आता है। ये अजवाइन में आप कपूर का भी यूज़ कर सकते हैं। कपूर और अजवाइन दोनों साथ में ले लो। 1 चम्मच अजवाइन और 1-2 कपूर की छोटी-बड़ी, उसको आप चूर के उसमें डाल के गरम करके रुमाल में ले लो और फिर आप सूंघ लो। तीसरा जो नुस्खा है उसमें सबसे महत्वपूर्ण है इसमें स्नेहन और स्वेदन। स्नेहन में आता है हमें मसाज करना है, चेस्ट को आगे से और पीछे से। मसाज के लिए आपको खोबरे का तेल गरम करना है, उसमें 2-3 कपूर की छोटी-बड़ी डालनी है, उसको कुस करा के डाल लो और उसको गरम करो। वो तेल गरम करने के बाद आपको चेस्ट को आगे से नीचे से ऊपर लगाना है और पीछे से लगाना बहुत इम्पोर्टेंट है क्योंकि हमारा लंग्स का, फुफ्फुस का जो पार्ट है, वो पीछे से भी है, पसलियाँ पीछे से भी है, आगे से भी है। आपको पीछे से नीचे से ऊपर मसाज करना है, 10 मिनट रुकना है और उसके बाद गर्म पानी की थैली से आपको सेकना है। जिसके पास गर्म पानी की थैली नहीं हो, वो बिटकर गरम करके या फिर तवे से भी बहुत से पेशेंट सेकते हैं। अगर सेकने के बाद वो कफ पतला हो जाता है और जब मैं जो दवाइयाँ देती हूँ, उससे वो बाहर निकल लगता है। जिनको दम का प्रॉब्लम है, उनके लिए रुई के पत्तों का बहुत अच्छा उपयोग है इसमें। रुई के पत्ते आपको लाने हैं, उसका चीक निकालने के लिए उसको धो लेना है, फिर उसको सुखा के उसको थोड़ा-सा कैस्टर ऑयल लगाना है। कैस्टर ऑयल यानी एरंडेल तेल। एरंडेल तेल लगा के आप रुई के पत्तों को गरम करो तवे पे और वो आगे से छाती को आगे से और पीछे से दोनों तरफ से सेक दो। वो तुरंत ठंडा हो जाता है, फिर से आपको गरम करना है, फिर से सेकना है। ये भी करने को टाइम नहीं हो तो आप इस्त्री गरम करके 2 रुमाल रखना है और छोटे बच्चों के लिए बहुत लाभदायक है। 1 से 2 महीने के बच्चों को भी आप सेकते हैं तो उसका बहुत असर आता है। इस्त्री गरम करके 2 रुमाल लेने हैं। एक-एक रुमाल आपको पहले आपके हाथ को लगाना है और फिर छोटे बच्चों को लगाना है। उसकी छाती आगे से सेको, पीछे से सेकना बहुत ज़रूरी है। और फिर उसके बाद आप दवा दे सकते हैं। अब इसमें जब सर्दी ज़्यादा हुई और वो 2-3 दिन में कम हो गई तो खाँसी आने लगती है। खाँसी जब ज़्यादा आती है तो दिन भर खाँस-खाँस के पेशेंट थक जाता है। उसके लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो ज्येष्ठमध पाउडर। ज्येष्ठमध पाउडर आयुर्वेद की सबसे महत्वपूर्ण दवाई है। ज्येष्ठमध पाउडर आधा चम्मच और सीतोपलादी आधा चम्मच। सीतोपलादी चूर्ण बाहर मिल जाता है, वो पाव चम्मच लेना है। ज्येष्ठमध पाउडर आधा चम्मच, सीतोपलादी चूर्ण पाव चम्मच और उसमें शहद मिलाकर आपको दिन भर में 3 या 4 बार चटाना है। पेशेंट को चटाने के बाद उस पर थोड़ा-सा गुनगुना पानी देना है। कोई भी गरम चीज़ आपको शहद के साथ मिक्स नहीं करनी है, वो आयुर्वेद के हिसाब से विरुद्ध है। शहद भी बहुत महत्वपूर्ण काम करता है आयुर्वेद में। अदरक का रस 2 से 3-4 बूँद और शहद आधा चम्मच आप मिक्स करके दिन में 3 बार खाने से पहले लेते हो, तो उन पेशेंट का कफ जल्दी से पतला हो जाता है, बहुत अच्छे रिज़ल्ट से। जब नाक पैक हो जाता है, रात को नींद नहीं लगती है, रात में नींद टूट जाती है, उठना पड़ता है, तो आप इसको रात में भी ले सकते हो। बहुत जल्दी 2-3 मिनट में वो कफ पतला होने लगता है इससे और वाफ लेना बहुत ज़रूरी है। आप एक पतीले में छोटा पानी गरम करके उसमें आप विक्स डाल सकते हो, नीलगिरी तेल डाल सकते हो या फिर गोभी के पत्ते डाल सकते हो।
वो डालकर आपको उसकी वाफ, टॉवेल पूरा लेना है बदन पर और उसकी वाफ लेनी है। उससे भी कफ बहुत ज्यादा पतला हो जाता है। जब गले में खराश होती है और हमें कुछ खाने में भी तकलीफ होती है, तो उसमें गुलकंद बहुत लाभदायी होता है। अंदर से पूरा गला लाल हो जाता है वायरस के इन्फेक्शन की वजह से, तो उसमें आप गुलकंद भी खा सकते हैं। और गले में जब खराश है तो आपको गर्म पानी में हल्दी डाल के 3-4 बार दिन में गरारे करने हैं। या जिनको पित्त नहीं है वो नमक के पानी से गरारे करें, जिनको पित्त ज्यादा है वो हल्दी के पानी से गरारे करें। उसके बाद आज एक काढ़ा आपको बताती हूँ मैं। अजवाइन आधा चम्मच लेना है, उसमें 1 कप पानी डाल के उसको उबालना है। उसमें 1 मिली 1 लवंग और तुलसी के 10-15 पत्ते और थोड़ा सा अदरक, 1 टुकड़ा छोटा सा, उसको उबालें और फिर उसको छान कर उसमें गुड़ मिलाकर आपको लेना है। वो जो काढ़ा है वो गुनगुना ही पीना है आपको। ठंडा होने के बाद उस काढ़े का कोई फायदा नहीं है शरीर के लिए। तो आप जब भी लेना हो वो तुरंत काढ़ा बनाकर तुरंत दीजिए पेशेंट को। दिन में अगर मैंने कहा है 3 या 4 बार ले सकते हैं, तो आपको दिन में 3 या 4 बार उसको बनाना है, बना के रखना नहीं है, फिर उसका कोई फायदा नहीं है शरीर के लिए। इसमें आयुर्वेद में गुड़वेल नाम की जो वनस्पति है वो बहुत महत्वपूर्ण है। उसका रसायन काम है। गुड़वेल हमारी इम्यूनिटी बढ़ाती है। गुड़वेल के पत्ते हमारी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। गुरुची घनवटी करके एक वैद्यनाथ की टिकिया आती है, बाजार में आपको मिल जाएगी। वो इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए बहुत काम करती है। उसको आप दिन में 2 या 3 बार ले सकते हो। जब आपका बुखार की वजह से बहुत से लोगों को 3 या 4 दिन बुखार रह जाता है, तो बाद में बदन दर्द रहता है, बहुत थकान महसूस होती है। ऐसे लोगों ने अगर 15 दिन तक सुबह शाम गुड़ुची घनवटी ली तो उसका बहुत ज्यादा फायदा होता है। आपको गुड़ुची घनवटी अगर अवेलेबल नहीं हो, मिली नहीं, तो आप गुड़वेल के पत्ते हर जगह मिल जाते हैं। वो नीम के झाड़ पे आने वाली गुड़वेल ज्यादा गुणकारी होती है। अभी तो बहुत जगह गुड़वेल आ जाती है। उसका पत्ता जो होता है वो बादाम के आकार का होता है और बेल होता है। उसको लाके आपको धो के हर रोज सुबह 2 पत्ते आपको चबा कर खाए तो ज्यादा अच्छा है। अगर चबा कर नहीं पसंद है तो उसकी जो कांडी है उसका आप उबाल कर काढ़ा बनाकर ले सकते हैं। वो थोड़ा कड़वा रहता है, तो उसमें आप थोड़ा सा गुड़ मिलाकर पी सकते हैं। ये जो गुड़वेल है ये डायबिटीज में भी बहुत महत्वपूर्ण काम करती है। डायबिटीज के लोगों को अगर हर रोज सुबह 2 पत्ते गुड़वेल के और 2 पत्ते तुलसी के और 2 पत्ते आपको पुदीना के लेकर हर रोज सुबह चबाएं तो उनके लिए गुड़वेल बहुत लाभकारी है। वो हमारे शरीर में की शुगर जो है वो बैलेंस करने में बहुत महत्वपूर्ण काम करती है। कोरोना में डायबिटीज बीपी के पेशेंट के लिए बहुत हमें ध्यान देना पड़ता था, तो उनके लिए कंटिन्यू अगर वो पूरे साल भर गुड़वेल लेते हैं तो उसके कोई भी हानि नहीं होती। उससे अच्छा उपाय ही होता है। सर्दी खांसी में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। बहुत से बच्चे हर रोज सर्द होते हैं, तो उनको ये ध्यान रखना है कि सर्द होते हैं तो बालों को सुखाना बहुत जरूरी हो। फैन के नीचे सुखाते या हेयर ड्रायर लेके सुखाते हैं, उससे भी कफ पड़ता है। तो हर रोज सर्द होने के बजाय वो जिनको सर्दी खांसी की बीमारी है उन बच्चों ने 2-3 दिन से बाल धोए तो ज्यादा अच्छा है। और मेन तो वो है कि बाहर का खाना वो बहुत से ज्यादा अवॉइड करें। तुलसी और एक उपाय मैं आपको बताती हूँ। तुलसी का रस मतलब तुलसी के पत्ते आपको 10 से 15 लाने, उसको अच्छे से धो के कूट के उसमें थोड़ा सा पानी डाल के उसको छान लो तो उसका रस तैयार हो जाता है। उसमें आप 2 बूंदे अदरक का रस और शहद आधा चम्मच मिलाकर दिन में 3 या 4 बार पीते हैं, तो उससे भी हमारे शरीर को बहुत ज्यादा लाभ होता है। और आयुर्वेद में जो नस्य बताया गया है वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। नस्य यानी नाक में बूंदे डालना दवाई की। तो नस्य की वजह से हमारे जो पंचेंद्रिय है उनका वर्धन होता है। नस्य रात को सोते समय करो या फिर सुबह करो। नस्य करते वक्त आपको सीधा लेटना है, गले के नीचे तकिया नहीं, सर के नीचे तकिया नहीं लेना है, गला पूरा ऊपर करना है और फिर नाक में आपको तेल की 2-2 बूंदे डालनी है। नस्य के लिए जो महत्वपूर्ण ऑयल है आयुर्वेद में बताए गए, उसमें 2 ऑयल आते हैं। एक तो है पंचेंद्रिय वर्धन तेल, जो आपको डायरेक्टली डालना है 2-2 बूंदे दोनों नॉस्ट्रिल्स में। वो तेल डालने के बाद थोड़ा सा चुन-चुन होती है नाक में, लेकिन फिर आप उसको 2 मिनट वैसे ही सो के पेशेंट को फिर सीधा होना है। दूसरा आता है आलू तेल।
अणु तेल भी बहुत ज्यादा गुणकारी है, वो हमारे बुद्धि को बढ़ाते हैं। अणु तेल हर रोज अगर हम डालते हैं तो सर्दी खांसी जैसी बीमारियां होती नहीं है। और तीसरा जो है, जिनको ये दोनों नहीं लेना है, घर से डालना है, तो आप तिल तेल का यूज कर सकते हैं। तिल तेल के 2 बूंदे हम दोनों नॉस्ट्रिल में 2-2 बार दिन में डाल सकते हैं। उसके बाद आता है पंचकर्म। पंचकर्म में वमन सबसे ज्यादा लाभकारी है। जिन लोगों को दमे की बीमारी है, उन्होंने तो वमन करवा ही लेना चाहिए। वमन से हमारे जो एज है वो बढ़ता है, मतलब हम हमारे बुढ़ापे को दूर रख सकते हैं, इतना ज्यादा वमन लाभकारी है आयुर्वेद में। और पंचकर्म अगर हम हर साल एक बार करते हैं तो हम हमारे से कोई भी बीमारियां दूर रहती हैं। तो सबको पंचकर्म साल में एक बार तो कर ही लेना चाहिए। पंचकर्म में 5 प्रकार आते हैं: वमन, विरेचन, नस्य, रक्त मोक्षण और बस्ती। इसमें सबसे ज्यादा लाभदायी है बस्ती कफ की बीमारी में, दमे की बीमारी में, और वमन। अब मैं आपके सामने जो मेरे पेशेंट है, नैना मेहता, आपसे बात करेगी, उनको मैंने ये दोनों पंचकर्म किए थे, वमन और बस्ती। बस्ती की वजह से क्या होता है, जो वात विलोम होता है और दमे के पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ होती है, इसमें वात बहुत महत्वपूर्ण है। जब सांस लेने में उसको तकलीफ होती है तो उसका वात बढ़ता है और फिर वो पेशेंट हांफने लगता है। जब हम बस्ती देते हैं तो उस वात को अनुलोम गति मिलती है और फिर अपने आप वो जो धाप लगती है वो कम होने लगती है। इसलिए बस्ती सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। बस्ती आप 7 दिन सलग कर सकते हैं या 21 दिन किया तो बहुत ज्यादा फायदा होता है। ये पेशेंट में मैंने 21 दिन बस्ती किए थे, उनको बहुत ज्यादा लाभदायक हुआ। बस्ती में भी हम सबसे पहले करते हैं स्नेह स्वेदन। स्नेहन यानी पूरे बॉडी को मसाज करते हैं ऑयल से। वो ऑयल भी कफ कम करने वाला ऑयल उस वक्त उपयोग किया जाता है, जैसे कर्पूर आदि तेल है। तो कर्पूर आदि तेल में कपूर होने की वजह से वो पूरे छाती का कफ को पतला कर देता है। पूरे बॉडी को मसाज करने की वजह से सब तरफ का कफ पतला हो जाता है। और फिर हम स्वेदन कर्म करते हैं। एक पेटी होती है जिसमें हम दवाइयों की वाफ छोड़ते हैं, दवाइयों का काढ़ा होता है, उसकी वाफ हम पेटी में छोड़ते हैं और पेशेंट को उसमें बिठाते हैं। पेशेंट का सर का भाग सिर्फ ऊपर रहता है और गर्दन से नीचे पूरी बॉडी उस पेटी में रहती है। तो उससे पूरे बॉडी को वाफ मिलती है। 15 से 20 मिनट में पेशेंट को पूरा पसीना आ जाता है। तो वाफ की वजह से उसका सब कफ पतला हो जाता है। ऐसा हम 7 दिन सलग करते हैं, उसमें कंटिन्यू लेने को बोलते हैं स्नेहन स्वेदन। और उसके पहले उनको हम घी पीने को देते हैं, जिससे वो कफ पतला होता है। फिर 7वें दिन स्नेहन स्वेदन होने के बाद 8वें दिन वमन दिया जाता है, जिसमें उल्टी की दवा दी जाती है। उल्टी करवाने से वो पेशेंट का कफ जो है ऊपर से पूरा निकल जाता है और कोई फेफड़े पूरे क्लीन हो जाते हैं। फिर उसके बाद भी आपको संसर्जन क्रम का यूज करना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि तुरंत हम सब कुछ नहीं खा सकते वमन करने के बाद। तो फिर उसमें धीरे धीरे आपको पहले दिन दाल का पानी, पेज, मंड, पेया, विलेपी ऐसा दिया जाता है। फिर दूसरे दिन, तीसरे दिन ऐसा धीरे धीरे करके ज्वारी की रोटी, फिर गेहूं की रोटी, ऐसा 6-7 दिन तक हम संसर्जन क्रम करते हैं और उसके बाद पेशेंट को नॉर्मल खाना खा सकता है पेशेंट। लेकिन ये सब करने के बाद भी पेशेंट को दमे के पेशेंट को बाद में भी थोड़ा परहेज करना बहुत जरूरी होता है। आज मेरे 4-5 पेशेंट आपको बताएंगे कि कैसा उनको इसका इफेक्ट आया है। तो सर्दी खांसी के इसमें आप लोगों को कोई भी डर बिठा के लेना नहीं है दिल में। जब खांसी ज्यादा है तो आप दिन भर में जेष्ठमध का पानी करना है पेशेंट के लिए। मतलब आप 2 गिलास पानी रखो, उसमें जेष्ठमध पाउडर 2 चम्मच डालो, उसको 10 मिनट उबालो और फिर वो पानी आपको दिन भर में 1-1 घंटे से 1-1 घंटे से ऐसे पीने को देना है पेशेंट को। तो इसकी वजह से उसका जो कफ है वो पतला हो जाता है। और उस जेष्ठमध के पानी के साथ बादाम तेल आपको 2-2 बूंद पेशेंट को देना है। उसकी वजह से उसका वात अनुलोम हो जाता है और खांसी का वेग कम हो जाता है। उसको कंटिन्यू जो खांसी आ रही है उसमें उसको फायदा होता है। और एक है एरेंडेल तेल। अगर आप खांसी के पेशेंट को हर रोज रात को आधा चम्मच एरेंडेल तेल गुनगुने पानी के साथ देते हैं तो सुबह उसका पेट में से वायु अनुलोम होकर निकल के जाता है और उसका खांसी का वेग कम हो जाता है।
और उसको मसाज स्नेहन स्वेदन जो मैंने आपको पहले बताया वो हर रोज करना बहुत जरूरी है, जिससे उसको खांसी की वजह से उसकी पसलियां जो दर्द करने लगती हैं वो दर्द नहीं करती है फिर, और उसको मसाज और स्नेहन स्वेदन करने के बाद छाती को काफी आराम लगता है। अब वो जो बादाम तेल आपको मैंने बताया उसमें रोगन बादाम तेल करके बैद्यनाथ का आता है, उसके बहुत अच्छे रिजल्ट है। वो छोटे बच्चों को हर रोज 2 बूंद सुबह भी दिया तो उसका बुद्धि बढ़ाने के लिए भी बहुत ज्यादा फायदा आपको होता है। तो ये सब जो बातें मैंने आपको बताई उसमें आप हल्दी का उपयोग सबसे ज्यादा कर सकते हैं। हल्दी एंटीबायोटिक है, आयुर्वेदिक एंटीबायोटिक होने की वजह से वो हमारे शरीर के इन्फेक्शन को जल्दी कम कर सकती है। ओली हल्दी जिसको अदरक की जैसी होती है ओली हल्दी, उसको पीस कर आप दूध में डालकर उबाल कर भी पी सकते हैं। ये जो गीली हल्दी होती है वो शरीर के लिए बहुत लाभदायी होती है, वो बहुत जगह मिलती है, अवेलेबल भी है। उसको आप 1, 2, 3 दिन तक भी रख सकते हैं, कुछ नहीं होता है उसको। तो वो गीली हल्दी का प्रयोग सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। अब जो बहुत से बच्चों को सर्दी-खाँसी होने की वजह से टॉन्सिल्स के प्रॉब्लम बहुत आ जाते हैं, जिसमें उनके गले में दर्द होता है, टॉन्सिल्स की गाँठें बढ़ने लगते हैं और बहुत से डॉक्टर्स तो पेशेंट को बोलते हैं कि इनका भी हमें टॉन्सिलोटॉमी करना ही पड़ेगा। लेकिन मैंने कितने बच्चों के टॉन्सिल बचाए हैं। टॉन्सिल हमारे भगवान ने हमें इम्यूनिटी के लिए दिया है, जो हमारे मुँह से जीव-जंतु जाते हैं, उनको रोकने के लिए हमें टॉन्सिल दिए हैं, तो उन्हें निकालना नहीं चाहिए। तो वो जब बढ़ जाते हैं तो आपको सेफ्टिलिन करके हिमालय की बहुत सुंदर दवा है टॉन्सिल के लिए। वो 2-2 चम्मच सिरप आप दिन में 4 बार उन बच्चों को कंटिन्यू देते हैं महीना भर, तो उसमें टॉन्सिल में काफ़ी आराम आता है। और जो मैंने चार्टन आपको बताया था जेस्टमल और सिटोब्लादी चूर्ण का, उन बच्चों को वो कंटिन्यू देना है आपको। तो बच्चों की टॉन्सिल मोस्टली तो नहीं निकालनी चाहिए। इसके बाद भी आप नज़दीक के आयुर्वेदिक डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं उसके लिए। और दूसरी बात उन बच्चों को कंटिन्यू आपको गरारे करने को बोल रहे हैं। जिन बच्चों को कफ की प्रॉब्लम है, रात को मुँह से थूकी आती है मतलब उनका मुँह से ऐसा द्रव आता है बाहर, उनको तो रात को ब्रश करके सोने की आदत आपको लगाना बहुत ज़रूरी है। रात को वो बच्चे अगर ब्रश करके सोते हैं, तो फिर वो जो मुँह में कफ रात भर में जम जाता है, वो कम हो जाता है और फिर उनको सुबह जल्दी उठते ही उनको कफ की प्रॉब्लम नहीं होती। बस बहुत से बच्चों को सुबह ब्रश करते वक़्त इतना कफ आ जाता है, इतनी खाँसी आ जाते हैं, वो कफ निकालते-निकालते उनको बहुत से बच्चों को वॉमिटिंग हो जाती है। वो कफ अटक जाता है, फिर उल्टी जैसा जी मचलाने लगता है, जी मुँह में पानी आता है और उल्टी हो जाती है कफ निकालते वक़्त। वो जो भी खाया है ऊपर जाता है, जिससे बच्चों को थकान आ जाती है। तो ये बातें नहीं होनी चाहिए, इसलिए उनको रात को ब्रश करके सोना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है बच्चों के लिए। और उनको आप दिन भर में सुबह च्यवनप्राश देना और शाम को 5 बजे भी च्यवनप्राश देना बहुत ज़रूरी है, जिससे उनकी इम्यूनिटी बहुत बढ़ती है। जो ओल्ड एज पेशेंट है 60 के आगे के, उनको भी सर्दी-खाँसी की बहुत तकलीफ होती है और अभी कोरोना की वजह से तो बहुत डर लगता है। तो ऐसे पेशेंट को सुबह तो टाइम उनको है ही उनके पास, तो मसाज वो अगर हर रोज़ करेंगे कपूर के तेल का, तो उनके लिए बहुत लाभदायी है। जैसा मैंने बताया उनको आगे और पीछे से, दोनों साइड से मसाज करना उनके लिए बहुत-बहुत ज़रूरी है। अब मैं जो आयुर्वेदिक दवाइयाँ यूज़ करती हूँ, उनके बारे में थोड़ा-सा बताऊँगी। इसमें महत्वपूर्ण है त्रिभुवन कीर्ति रस, जब छींकें आती हैं आपको बार-बार, तो उन छींके कम करने के लिए, नाक से बहता पानी कम करने के लिए त्रिभुवन कीर्ति रस बहुत ज़रूरी है आपको। उसके बाद जब बुखार रहता है तो आनंद भैरव रस है, चौरांकुश रस है, ऐसी दवाइयाँ हैं। फिर भी आप आपके नज़दीक के आयुर्वेदिक डॉक्टर से, क्योंकि हर एक पेशेंट की नाड़ी अलग होती है। हम नाड़ी देखकर ही पेशेंट को डिसाइड करते हैं कि उनको कौन-सी दवा देनी चाहिए, कौन-सी नहीं। फिर भी आप अगर ज़्यादा तकलीफ हो तो त्रिभुवन कीर्ति रस, सीतोपलादी चूर्ण, ये दवाइयाँ यूज़ करते हैं। सेफ्टिलिन सिरप ये तो हर कोई यूज़ कर सकता है, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो हर एक प्रकृति के लिए लाभदायी है। उससे किसी को कोई हानि नहीं होती। और सबसे बड़ी बात आयुर्वेदिक दवा का ज़्यादा डोज़ होने की वज़ह से भी उनको कोई हानि नहीं होगी उसमें। तो आप ये दवाइयाँ यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद बहुत से पेशेंट को कफ होता है, तब पित्त प्रकृति की वज़ह से उनको पित्त में बहुत हो जाता है। उन लोगों को ये बात ध्यान रखना ज़रूरी है कि शुद्ध शेखर रस वो ले सकते हैं। शुद्ध शेखर रस आयुर्वेद की बहुत प्रभावी दवा है। ये छोटे बच्चों को भी हम दे सकते हैं। शुद्ध शेखर रस मात्रा कर, सुवर्ण शुद्ध शेखर रस मात्रा करके आती है।
उसे हम साहन जो होती है जिसपे हम गंदा उगालते हैं, उसपे उगाल कर आपको बच्चों को थोड़ा-थोड़ा 2-3 मेढे उगाल कर देना है। उसकी वजह से छोटे बच्चों में भी बहुत ज़्यादा लाभदायी है, जिनको कफ निकलते वक़्त वॉमिटिंग होती है, उनके लिए स्वच्छकर रस बहुत महत्वपूर्ण दवाई है। एक दवा है कनकासो करके, उसके भी बहुत सुंदर रिज़ल्ट है आयुर्वेद में। जिनको खाँसी ये जो मैंने ज्येष्ठवद का पानी बोला है, उसकी वजह से भी नहीं कम हुई, तो वो खाँसी के लिए कनकासो करके बेंगन का काढ़ा आता है, वो बहुत अच्छा काम करता है। वो आप 3-3 चम्मच 2 बार दिन में ले सकते हैं। उसकी वजह से जो कफ पतला होता है, वो आपका ब्रश करते वक़्त निकल जाता है या टॉयलेट से निकल जाता है। अब बहुत से लोगों को क्या होता है कि रात को पेट साफ नहीं होता, उसकी वजह से कड़क टॉयलेट के होने की वजह से भी सर्दी में खाँसी तुरंत आ जाती है। तो ऐसे लोगों को हर रोज़ रात को पेट साफ रखना बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए आप त्रिफला चूर्ण का यूज़ कर सकते हैं। त्रिफला चूर्ण हर रोज़ रात को एक आधा कटोरी गुनगुने पानी में 1 चम्मच त्रिफला चावल पाउडर डाल के आपको हर रोज़ रात को सोते समय पीना है। जो आपको पेट साफ करके बहुत लाभदायी काम करती है, क्योंकि उससे वायु की गति अनुलोम होती है। इससे सबसे महत्वपूर्ण जो सर्दी-खाँसी में है, वो वायु। वायु को अनुलोमन करना, यानी हमारे प्राण वायु का संरक्षण करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। ये सब दवाइयों के बाद प्राणायाम और योगा इसमें बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण काम करता है। प्राणायाम में योगा में जो-जो आसन महत्वपूर्ण है, उसमें श्वसन संस्था के जो आसन है, वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जैसे ताड़ासन है, वृक्षासन है, दोनों हाथों के रिलैक्सेशन के जो भी एक्सरसाइज़ है, भुजंगासन है। ऐसे आसन करने से और हर रोज़ योगा करने से हमारा ऑक्सीजन इंटेक बढ़ता है और कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा से ज़्यादा बाहर निकल जाता है। और योगा करने से हमारे लंग्स की कैपेसिटी बढ़ती है, पावर बढ़ती है, इम्यूनिटी बढ़ती है और ब्रेन का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है। तो ब्रेन में जो नसें होती हैं, वो एक्टिवेट ज़्यादा होती हैं और फिर हमें सर्दी-खाँसियों से दूर रहने की राहत मिलती है। प्राणायाम इसमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हर रोज़ प्राणायाम करें, तो सर्दी-खाँसी से हम काफ़ी दिन तक दूर रह सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण प्राणायाम ओमकार है, जिसमें हम साँस ज़्यादा से ज़्यादा लंबी देर तक चलाते हैं, तो उसकी वजह से ऑक्सीजन इनटेक ज़्यादा बढ़ता है। अनुलोम-विलोम, अनुलोम-विलोम बहुत महत्वपूर्ण है और हर कोई कर सकता है इसको। तो अनुलोम-विलोम की वजह से हमारा ऑक्सीजन लेवल ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ता है और आरबीसीज़ में ऑक्सीजन ज़्यादा रहने की वजह से फिर हमारा एचबी लेवल भी अच्छा रहता है, जिसकी वजह से हम सर्दी-खाँसी होने से बच सकते हैं। तो अनुलोम-विलोम प्राणायाम, भ्रामरी प्राणायाम सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। भ्रामरी के आप सुबह और शाम 10-10, 15-15 आवर्तन भी कर सकते हैं। तो उसकी वजह से हमारा ब्रेन की पावर बढ़ने की वजह से हम ज़्यादा देर तक ऑक्सीजन लेवल मेंटेन कर सकते हैं। जो लोग ज़्यादा भाग-दौड़ करते हैं, दिन भर बिज़ी शेड्यूल रहता है, वो इसको शाम को भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ज़्यादा में ज़्यादा प्राणायाम और योगा करने से हमारी कैपेसिटी ज़्यादा दिन तक अच्छी रहती है और हमारा विल पावर ज़्यादा बढ़ता है। इसमें मन का भी बहुत ज़्यादा संबंध होता है। बहुत से लोग तो कोरोना की वजह से मन से ही बहुत डर गए हैं कि हमें थोड़ी सर्दी-खाँसी है, अब हमें बहुत ज़्यादा सर्दी-खाँसी हो जाएगी, फिर हम एडमिट करेंगे, ऐसा होगा, वैसा होगा। डर से तो काफ़ी लोग गए हैं 2 सालों में। तो इसमें हमारा विल पावर बढ़ाने के लिए मेडिटेशन सबसे ज़्यादा पावरफुल है। तो हर रोज़ सुबह-शाम 10-10 या 15-15 मिनट आप मेडिटेशन करेंगे, तो आपकी विल पावर, आपका डर, आपका डर, भय जो दिमाग में बैठा है कोरोना की वजह से, वो दूर हो जाएगा। तो आपका मन प्रसन्न रहेगा और आप दिन भर की चर्या भी प्रसन्न होकर कर सकते हैं। इसके लिए मेडिटेशन सबसे ज़्यादा और महत्वपूर्ण बात है। इन सब चीज़ों को ध्यान रखकर आपको सब फ़ॉलो करना है। हाँ अनीता जी, हाँ, हेलो। बहुत ही अच्छी जानकारी। सर्दी खांसी की रोकथाम हम कैसे कर सकते हैं। तो एक मेरी जिज्ञासा थी, अगर खांसी ज्यादा दिन तक रहे तो क्या वो दमे में परिवर्तन हो जाती है क्या? हाँ, हो सकती है। तो इसीलिए वो जो मैंने स्नेहन स्वेदन का बताया ना सर, वो बहुत महत्वपूर्ण है। मसाज इसमें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जिसकी वजह से वात कम होता है। और जो कपूर का तेल मैंने बताया, कपूर पेनिट्रेशन बॉडी में जल्दी हो जाता है। हमारे स्किन के जो पोर्स है, उससे अंदर तक जाता है
और हमारे फुफ्फुसों में जो कफ जमा है उसको पतला करने में मदद करता है। आप 10 मिनट रुकिए ऑयल लगाने के बाद और फिर सेकना बहुत जरूरी है। गर्म पानी की थैली तो सबके पास होती है, उससे मसाज और शेक आगे से और पीछे से करना ज्यादा इम्पोर्टेंट है। जी मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है। हाँ, मैं डॉक्टर ताथेड़ अनीता की पेशेंट हूँ। मैं पिछले साल मेरे को ठंड में बहुत तकलीफ हो रही थी दम की। इस बार ठंड में मैंने पंचकर्म का पूरा किया, रक्त मोशन, पंचकर्म, बस्ती, वमन, विरेचन सब मैंने किया। इस बार ठंड में मेरे को कोई तकलीफ नहीं हुई। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। गले में सर्दी हो गई तो गले में रेत जमा होने के बाद चिकटपना आता है, उसके लिए क्या करना चाहिए? हाँ भाई साहब, आपको मैंने जो ज्येष्ठमध का पानी बताया है वो आज से ही शुरू कर दीजिए। 2 चम्मच ज्येष्ठमध पाउडर और 2-3 ग्लास गर्म पानी ऐसा मिक्स करके रखिए और उसको दिन भर पीजिए। आप अगर कहाँ जाते हैं तो साथ में लेके जाइए। वो पानी दिन भर पीने से आपको काफी आराम आ जाएगा। और वो उसके साथ वो चाटन भी लीजिए, सीतोपलादी चूर्ण और ज्येष्ठमध पाउडर का। हाँ, और सवेरे सवेरे सींग भी बहुत आता है ज्यादा, उसके लिए क्या करना चाहिए? सींग वो अजवाइन की पोटली का मैंने बताया था ना, गरम सेक लेना है आपको। अजवाइन गरम करके हाँ उसको हाँ, रुमाल में लेके आप उसको सूंघिए और फिर उससे काफी आराम आ जाएगा। उसका सेक भी देना है नाक पे आपको। अच्छा, धन्यवाद। जय जी। जय जिनेन्द्र अनीता जी। जय जिनेन्द्र सुचिता जी, आप तो बहुत अच्छे देते हैं योगा। बहुत सुंदर आपका आज का यानी हमफुल है हमारा आज के लिए, तो बहुत अच्छा था आपका बताने का तरीका भी और अच्छा। मेरा सवाल यही था, हम लोग तो जैन है, शहद नहीं लेते हैं और आयुर्वेदिक में हर औषधि में शहद के साथ ही लेना बोलते हैं, तो शहद की वजह हम क्या ले सकते हैं? हाँ, गाय का घी आप यूज कर सकते हैं। और शक्कर की चाशनी बोलते हैं तो वो यूज कर सकते हैं क्या? पाक बोलते, शक्कर का पाक करके उसके साथ ले बोलते थे, वो चलता हाँ है? हाँ, चल सकता है, शक्कर का पाक भी चलेगा। हाँ, और गाय का घी ज्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा। अच्छा। और जो च्यवनप्राश बोला आपने, वो हाँ, च्यवनप्राश फिर गर्मी में लेना चाहिए? अभी तो गर्मी चालू हो जाएगी, गर्मी में लेते हैं? गर्मी में जिनको पित्त की प्रॉब्लम है वो मत ले, लेकिन आपको सर्दी के दिनों में तो पूरा 4 महीना लेना है उसको। मतलब दिवाली के बाद से स्टार्ट कर दें हाँ, और फिर फरवरी एंड तक आप ले सकते हैं कंटिन्यू। अच्छा अच्छा, ठीक है चलेगा। ओके, बहुत बहुत धन्यवाद। जय जिनेन्द्र। धन्यवाद। और वो काढ़ा एक बताया था, काढ़े का फिर से रिपीट करो ना। अजवाइन, हाँ, मिर्ची, उसमें लवंग, 1 लवंग, 1 मिरी, तुलसी के 5 पत्ते, अदरक का 1 छोटा टुकड़ा, गुड़वेल के 2 पत्ते, लहसुन की 1 पंखुड़ी और हल्दी पाव चम्मच लेना है उसमें। इन सबको 10 मिनट उबालना है आपको और फिर छानकर गुनगुना ही पीना है। अगर लहसुन नहीं डाला तो चलता है ना, क्योंकि हाँ, लहसुन चलता है। हाँ, जिनको पचकान है वो लहसुन ना डाले, हाँ जिनको चलेगा, पचकान है वो लहसुन अदरक नहीं यूज करे तो भी चलता है। चलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय जिनेन्द्र आंटी। आंटी जय आइडेंटिफिकेशन कैसे करेंगे कि वात का शरीर है या पित्त का शरीर है, कैसे पता चलेगा खुद को? हाँ, जिनका पित्त का शरीर है उनको जलन होना छाती में, अंगार होना सर पैरों की और हमेशा एसिडिटी होना, ये लक्षण ज्यादा दिखाई देते हैं। आंखों की जलन होना या गर्मी में जाते हैं तो पेशाब में भी जलन होना, ये सब पित्त प्रकृति के लक्षण है। और जो वात का शरीर होते हैं उनमें हाथ पैरों में दर्द होना, हमेशा कोई भी काम करते हैं तो हाथ पैरों में थरथर होना, मूंगी आना, ये लक्षण दिखाई देते हैं। वो वात प्रकृति का शरीर है। थैंक यू। किसी को बहुत साल से खांसी चालू होती है, पूरे दिन में आती रहती है, तो उनके लिए क्या इलाज? हाँ, ऐसे लोगों के एक श्वासामृत करके दवा है, श्वासामृत, वो केरल फार्मा का है। उसमें बहुत अच्छा रिजल्ट है उसके, और उसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि उसमें शुगर बेस नहीं है, तो वो डायबिटीज लोगों के लिए भी बहुत अच्छा है। वो श्वासामृत को आपको दिन में 3 बार लेना है, 2 चम्मच लेना है। कौन सी कंपनी की है बताया आपने? केरल फार्मेसी की आती है वो। मुझे भी बहुत खांसी थी अनीता जी। हाँ।
यानी 5-6 साल खांसी बहुत होती थी सुबह उठते उठते। अच्छा। टीका बहुत किया लेकिन उससे कम नहीं पड़ा। लेकिन जब भी मैंने अपने रामदेव बाबा का कंठामृत लिया तो बहुत फर्क पड़ा मुझे। 3 हाँ, दिन उसके में भी फर्क अच्छे पड़ा। 4 साल की खांसी 3 दिन में गायब हो गई मेरी। बहुत अच्छे रिजल्ट है, उसके भी अच्छे रिजल्ट है। हाँ, कंठामृत भी बहुत अच्छा है, मैंने यूज अच्छा किया है है, वो। बहुत अच्छा है। गुड़वेल को अमृता कहते हैं। अमृता हमारे जीवन में वो अमृत जैसा काम करती है, इसलिए गुड़वेल बहुत इम्पोर्टेंट है। में ठंडी चीजें जैसे आइसक्रीम वगैरह का को ज्यादा नहीं लेना चाहिए क्या? हाँ, ज्यादा नहीं लेना चाहिए। जिनका कफ का शरीर है उनको तो आइसक्रीम अवॉइड ही करना चाहिए। अगर खाए तो भी दोपहर को खाना चाहिए, मतलब 12 से 4 के दरमियान, सुबह और शाम ना ले सुबह आइसक्रीम शाम को। आइसक्रीम। हाँ, और कोई भी फ्रूट्स आप खाते हैं जिनको कफ ज्यादा होता है वो दोपहर को 12 के बाद और शाम को 6 बजे से पहले खाए फ्रूट्स को। जी। बहुत से लोग रात को सोते वक्त खाते हैं ना फ्रूट्स बहुत बार, तो वो भी ठीक नहीं है। और दही जिनका और कफ का दही और छाछ भी लेना नहीं चाहिए ना शाम को? हाँ हाँ, वो मैं आपको बताती हूँ। दही सबसे ज्यादा निषिद्ध है इसमें। दही हमारे शरीर में स्राव बढ़ाता है और छाछ चल सकती है। छाछ लेकिन ताजी चाहिए, 2 दिन के दही की चाहिए। बहुत 8 दिन का दही जमाया हुआ उसमें नहीं यूज कर सकते आप। फ्रेश छाछ हो तो उसमें आप काला नमक और पुदीना के पत्ते और जीरा पाउडर डालिए। जीरा पाउडर भी इसमें बहुत ज्यादा काम करती है। जीरा पाउडर, पुदीना के 2-3 पत्ते और काला नमक, ये डालकर आप छाछ पी सकते हैं। और जिनको कफ की बीमारी है उन लोगों ने जल्दी खाना खाना भी बहुत जरूरी है। शाम को 6-7 बजे तक खाना हो जाना चाहिए। बहुत से लोग रात को देर रात खाना खाते हैं तो फिर वो डाइजेशन होने में भी प्रॉब्लम आता है और कफ की बीमारियां ज्यादा बढ़ती है। फिर अधमोरा दही बोलते हो, चलता है ना? सुबह जमाया तुरंत लिया दोपहर में। हाँ हाँ, वो भी चलेगा, वो भी चल सकता है। अधमोरा दही बोलते हैं उसको। हाँ, वो भी चल सकता है। पंचामृत का भी बहुत अच्छा उपयोग है। पंचामृत भी इसमें यूज कर सकते हैं आप। उसमें बहुत भी ही फ्रेश सुंदर दही यूज जानकारी, करें। बहुत ही सुंदर जानकारी आज हमें मिली। हाँ, एसिडिटी की बहुत तकलीफ होती है। सिर में दर्द रहता है हाँ और फिर थकान भी बहुत आती है, तो उसके लिए क्या होना? हाँ, इसके लिए आपको महत्वपूर्ण है एक छोटा सा टिप मैं आपको देती हूँ। उसमें आपको सुंठ पाउडर पाव चम्मच लेना है, पीठी शक्कर लेनी है। लेकिन पीठी शक्कर बनाते वक्त आपको खड़ी शक्कर का यूज करना है। पीठी शक्कर आधा चम्मच और गाय का घी आधा चम्मच। आप दिन में 2 बार खाने के पहले लेना है 10 मिनट और उसके बाद खाना खाना है आपको। और इसमें जो घी यूज करेंगे वो गाय का ही होना बहुत जरूरी है। गाय या का अगर घी, लेते सुंठ पीठी पाउडर शक्कर, कितने? सुंठ पाउडर सुंठ पाउडर पाव पाव चम्मच, चम्मच, खड़ी साकर की पाउडर आधा चम्मच। आधा चम्मच और गाय का घी 1 चम्मच। ऐसा सब मिलाना है आपको। घी लेते वक्त आप हाँ, गरम करके लीजिए और दोनों खाने कितना के लेना? पहले लेना। ये आप ये पूरा एक कंटिन्यू टाइम 15 ले? दिन तक। नहीं, इतना एक टाइम लेना पूरा? हाँ, वो पूरा एक टाइम लेना है। हाँ, ये आप 8 और दिन फिर? का मिलाकर भी रख सकते हैं, उसको उस मात्रा में आप बढ़ा लीजिए। 8 हाँ, दिन का बराबर। एक स्टील के डब्बे में मिलाकर भी रख सकते हैं। कंटिन्यू आपको 15 दिन लेना है, काफी अच्छे रिजल्ट है उसके भी। सुबह शाम खाने से पहले? खाने से पहले 10 मिनट। हाँ, बहुत ही बढ़िया। और ये थैंक यू। सर्दी खांसी में आप बीट का जूस, गाजर का जूस का भी बहुत अच्छा रिजल्ट है। गाजर का जूस हर रोज सुबह लेते हैं, उसमें बीट का ऐड कर सकते हैं आप। बीट और गाजर का जूस मिक्स करने से और हर रोज सुबह लेने से भी इम्यूनिटी। हाँ, ये मेरे भाभी है, श्रीरामपुर से है। बहुत बढ़िया। बोलिए जय सुरेखा जी। जिनेन्द्र। जय जय जिनेन्द्र। जिनेन्द्र। जय जिनेन्द्र। हमारे दीदी की दवाई अब बहुत अच्छी असर करती है और हम उनके फोन करके उनसे पूछते रहते हैं इस पे क्या ले, उस पे क्या ले, और रिजल्ट तुरंत सामने आ जाता है हमें। बहुत बढ़िया। हाँ, उनकी दवाइयाँ चलती है सबके लिए घर में। हाँ, तो अनीता जी मैं ये कह रहा था, जैसे आज हमने सर्दी और खांसी के ऊपर टॉपिक रखा था, तो एसिडिटी का अभी सवाल आया। तो एसिडिटी भी एक बहुत ही गंभीर समस्या है, इसके ऊपर अब अलग से एक सेशन लिया जा सकता है। हाँ चलेगा सर, हम लेंगे। एसिडिटी की प्रॉब्लम, वायु की प्रॉब्लम जो है, इसके ऊपर हम अलग से सेशन करें हैं तो उसमें ज्यादा हमें जानकारी मिल पाएगी।
जय जिनेन्द्र, ये खुशबू मेरी बहू है, मेरी बहन की बहू है। बहुत तो बढ़िया। इसके बच्चा आरव करके है, छोटा बच्चा। मैं आपको बोल रही थी ना, छोटे बच्चों को भी बहुत असरदार इलाज है। तो ये अपना अनुभव बताए। मेरा 2 साल का बेटा है, उससे सर्दी खांसी की प्रॉब्लम हमेशा रहती थी और जब भी उसे सर्दी खांसी होती थी हम मासीसा को फोन करके पूछ लेते थे और उनकी दवाइयाँ देते थे। थोड़ी सी कड़वी है, लेने में प्रॉब्लम होती थी उसे, लेकिन वो लेता था, आज भी लेता है और उसे बहुत अच्छा रिजल्ट है। उसके मीन्स हर एक प्रॉब्लम के लिए हम उसे आयुर्वेदिक की मेडिसिन देते हैं, क्योंकि जो भी एलोपैथी के साइड इफेक्ट है उसे आगे जाके नहीं होगा। और एक एक्सपीरियंस शेयर करना है मुझे। मेरे हस्बैंड को बहुत ज्यादा खांसी थी, बहुत ज्यादा। हमें उनका थ्रोट चेकअप कराने लेके गए थे हम, लेकिन डॉक्टर के जाने के पहले हमने 5 मिनट मासीसा को फोन किया, ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है। उन्होंने बोला उन्हें शिरीन बादाम तेल देना। 2 ही दिन में, मासीसा ने बोला था 8 दिन दे देना, 2 ही दिन में उन्हें इतना अच्छा असर आया, हमें डॉक्टर के पास भी जाने की जरूरत नहीं हुई। बहुत बढ़िया। जिज्ञासा है, कल हमने सेशन रखा था साइटिका के ऊपर। साइटिका में कहते हैं साइटिका का इलाज नहीं होता है, साइटिका का, तो आयुर्वेद में इसका इलाज साइटिका का हो सकता है क्या? हाँ सर, बहुत अच्छे रिजल्ट है साइटिका में भी। इसमें भी मैंने आपको बताया ना, स्नेहन स्वेदन बहुत जरूरी होता है। बॉडी को मसाज करना सबसे इम्पोर्टेंट बात है साइटिका के लिए, क्योंकि वो वात की बीमारी है। और साइटिका जो होता है कैल्शियम लेवल कम होने की वजह से, और एज रिलेटेड प्रॉब्लम ज्यादा है। लेकिन अब जो लोग ज्यादा ट्रैवलिंग करते हैं, 2 व्हीलर पे ट्रैवलिंग होती है ज्यादा, तो उनको साइटिका ज्यादा जल्दी हो जाता है। तो उनके लिए एलोपैथी में जो दवाइयां हैं, पेन किलर वगैरह, उतना इफेक्ट, वो जब दवाई का असर कम हो जाता है तो फिर से तुरंत शुरू हो जाता है। लेकिन आयुर्वेदिक दवाइयां अगर हम लेते हैं कंटिन्यू 2-3 महीने, तो साइटिका में बहुत अच्छे रिजल्ट है। मेरे पास एक 60 इयर्स के ओल्ड पेशेंट थे, उनको बहुत अच्छा रिजल्ट आया। मतलब उनको डॉक्टर ने ऑपरेशन बोला था। जिनको भी साइटिका की प्रॉब्लम है उनको मैं आपका नंबर दूं, आप बात करने के लिए बोलूं आपसे? हाँ चलेगा सर, कोई दिक्कत नहीं। मैं फोन पे भी बहुत लोगों को बताती हूँ दवाइयाँ, कोई दिक्कत नहीं। बहुत बहुत धन्यवाद। दोनों हाथ जोड़ते हुए बिल्कुल सीधे बैठिए, साथ साथ आप बोलेंगे सभी। मैं चैतन्यमय हूँ, मैं चैतन्यमय हूँ, मैं आनंदमय हूँ, मैं आनंदमय, मैं शक्तिमय हूँ, मैं शक्तिमय हूँ। मेरे भीतर अनंत चैतन्य का, अनंत चैतन्य का, अनंत आनंद का, अनंत आनंद का, अनंत शक्ति का अनंत शक्ति का सागर लहरा रहा। सागर लहरा रहा। इसका साक्षात्कार करना ही इसका साक्षात्कार करना मेरे जीवन का परम लक्ष्य है। परम लक्ष्य। मंगल भावना, हमारा आज का दिन मंगलमय हो, आनंदमय हो, शांतिमय हो, इन्हीं शुभ भावनाओं के साथ। ओम शांति शांति। हेलो सर, मेरे 2 बच्चे हैं अभी, वो भी दोनों डॉक्टर होने वाले हैं। बड़ा 12वीं होके नीट दे रहा है और छोटी अभी 12वीं में है लड़की। वो दोनों को इतने साल, अभी वो 18-20 साल के हो गए, लेकिन आज तक मैंने उनको एलोपैथी दवा कभी नहीं दी। उनको कोई भी प्रॉब्लम हो, आयुर्वेद से ही अच्छा किया है मैंने। इतना आयुर्वेद इम्पोर्टेंट है। भरोसा और विश्वास आयुर्वेद में बहुत जरूरी है, इसलिए आप सब इसको फॉलो करें। जय जिनेन्द्र। जय जिनेन्द्र। कृतज्ञोस्मि, हम सब गुरुदेव के आभारी हैं। कृतज्ञोस्मि, हम सब गुरुदेव के आभारी हैं। कृतज्ञोस्मि, हम सब गुरुदेव के आभारी। बहुत बहुत धन्यवाद अनीता जी, आपका बहुत सुंदर आज का सेशन रहा। बहुत अच्छा आपने बताया, सर्दी खांसी भी हमारे लिए कैसे खतरनाक हो सकती है, उसका अगर स्टार्टिंग में हम ध्यान नहीं देते तो बड़ी बीमारी में परिवर्तित हो सकती है। तो उसका इलाज आयुर्वेद में बहुत ही अच्छे आपने टिप्स बताए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। एमपी के फिटनेस क्लासेस और कल्याणम योग केंद्र की तरफ से जो भी भाई बहन हमारे साथ जुड़े, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। आपके भी हम बहुत आभारी है सर।